सो हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल टायर ऑल द बेस्ट। तो गाइस, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एक्टिवा का सीएट माइलेज X3 का टायर हम फिट करके आपको दिखाने वाले थे। हमारा छोटा भाई फिट करके दिखाएगा आपको, तो आप वीडियो पूरा एंड तक देखते रहेगा। अब हमारे चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले। थैंक
जैसे गाइस आपको मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पीछे बढ़िया लगा होगा। अगर वीडियो आपको बढ़िया लगा होगा तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लेंगे। इस तरह का वीडियो आपको मिलते रहता है। तो मेरा वीडियो पूरा कंप्लीट फिट हो गया है। अगर वीडियो देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।